क्या आप एक ऐसी वॉशिंग मशीन चाहते हैं जो कपड़ों की गहराई से सफाई करे? आज हम IFB 6.5 kg फ्रंट लोड मशीन के बारे में बात करेंगे। ये शानदार गैजेट बेहतरीन वॉश क्वालिटी और एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ आपके कपड़ों को एकदम नया जैसा रखता है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। डुअल स्टीम साइकिल एंड एडवांस्ड एक्वा एनर्जी। ये वॉशिंग मशीन बेहतरीन 2x पावर स्टीम टेक्नोलॉजी के साथ आती है जो कपड़ों से कीटाणुओं को खत्म करके उन्हें रिंकल फ्री बनाती है। इसके साथ ही इसमें एडवांस्ड एक्वा एनर्जी डिवाइस लगा है जो पानी को सॉफ्ट करता है। इन दोनों फीचर्स का कॉम्बिनेशन डिटर्जेंट को गहराई तक पहुंचाता है जिससे बेहतरीन वॉश क्वालिटी मिलती है और कपड़ों का कलर सुरक्षित रहता है। जेंटल क्रेडल वॉश एंड स्मार्ट कंट्रोल फीचर्स। डेलिकेट कपड़ों की सुरक्षा के लिए इसमें बेहतरीन क्रेडल वॉश फीचर मौजूद है जो कपड़ों को बेहद जेंटल तरीके से साफ करता है। इसके अलावा ये अप्लायंस कई स्मार्ट फीचर्स जैसे लॉन्ड्री ऐड और ऑटो रीस्टार्ट के साथ आता है। ये शानदार कॉम्बिनेशन वॉशिंग को आसान बनाता है। आप धुलाई के बीच में भी कपड़े डाल सकते हैं जिससे आपके टाइम और पावर दोनों की भारी बचत होती है। इनबिल्ट हीटर एंड 3D वॉश टेक्नोलॉजी। जिद्दी दागों को हटाने के लिए इसमें इनबिल्ट हीटर के साथ हॉट वाटर वॉश की सुविधा मौजूद है। इसके साथ ही बेहतरीन 3D वॉश टेक्नोलॉजी पानी को चारों तरफ से कपड़ों पर स्प्रे करती है। इन दोनों का शानदार कॉम्बिनेशन कपड़ों की डीप क्लीनिंग सुनिश्चित करता है। इससे हर तरह के भारी दाग आसानी से निकल जाते हैं और आपको हमेशा बेहतरीन वॉशिंग परफॉर्मेंस और एकदम साफ कपड़े मिलते हैं। मल्टीपल वॉश प्रोग्राम्स एंड प्रोटेक्टिव ड्रम डिजाइन। इस गैजेट में 10 अलग अलग वॉश प्रोग्राम्स दिए गए हैं जिन्हें आप कपड़ों के फैब्रिक के हिसाब से चुन सकते हैं। इसके अंदर एक खास क्रेसेंट मून ड्रम डिजाइन मौजूद है जो कपड़ों के लिए एक जेंटल वाटर कुशन बनाता है। ये बेहतरीन कॉम्बिनेशन कपड़ों को आपस में रगड़ने से बचाता है और उन्हें डैमेज होने से रोकता है जिससे आपके कपड़े हमेशा सुरक्षित और एकदम नए जैसे रहते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।